लेकिन भूसा फ्री में मीठू मीठू नाम टू रहस्य में प्रवेश करोगे मीठू तो बेटा बेटी प्रतिष्ठा मीठू पैसा भूसे की तरह ये तो मिलना ही मिलना है। ये जाएगा कहाँ? किसान ने खेत में गेहूं बोई है तो गेहूं तो मीठू मिलेगा ही मिलेगा। भूसा फ्री में मीठू तो तुम्हें मीठू भगवान तो मिलेंगे यदि तुम नेक रास्ते पर मीठू चल रहे हो तो, और बच्चे को फ्री में मिलेंगे। बेटा बेटी तो मीठू होंगे जाएंगे। उद्देश्य बेटा बेटी को फ्री नहीं है। मीठू दे मीराबाई के बेटा नहीं था। मीराबाई का बेटा था हाँ भगवान की हाँ भक्ति है हाँ और भक्ति में हाँ है। हाँ भगवान के मुंह हाँ करके गृहस्थ में जाना चाहिए। तो पहले के लोग हाँ विवाह करते थे हाँ ना, तो पहले घर में हाँ ऐसा होती थी। नूटला मीठू हाँ काम दो मीठू मीठू